Good morning, students. So this will be your lecture 20 of concrete technology. So with this lecture we are going to start with our third chapter, and that is concrete. Okay, so we are going to study about hard concrete, so of fresh concrete, how concrete is prepared, and then what are the tests that are being done in fresh concrete, the tests that are being done after hardened concrete. All these things we will be studying in this chapter. Okay, it's a very interesting chapter because now we are coming to the main point. Till now we studied about the raw materials of concrete, right? We studied about aggregates, we studied about cement, we know some properties about water, what kind of water needs to be used. So now it will be the combination of all of those aggregates, water, cement. Okay, so let us see, just to brush up, what is concrete? Everybody knows what is concrete. It is a mixture of coarse aggregate, theek hai, yani ki gravel, fir apna sand, cement or water in a certain proportion to make the concrete of desired quality. ठीक है, तो कॉन्क्रीट क्या है? जहाँ पर हम मेनली चार कंपोनेंट मिक्स करते हैं, जहाँ पर कोर्स एग्रीगेट होता है, सैंड होता है, सीमेंट और वाटर, लेकिन इन सर्टन प्रोपोर्शन, उसका अपना अपना प्रोपोर्शन होते हैं, उसके हिसाब से हमें डालना होता है. सेकेंड पॉइंट, समटाइम्स स्पेशल इन्ग्रीडियंट नोन एज एड मिक्सचर इज ऑल्सो एडेड टू कॉन्क्रीट टू इम्प्रूव इट्स प्रॉपर्टी. ओके, तो in additional to these four constituents of concrete we even add a substance called admixture. theek hai, ye word aapko acche se yaad karna hai, admixture. admixture, admixture kya hai? wo it is an any natural or artificial substance. theek hai, jo natural bhi mil sakte hai ya fir usko matlab humne chemically banaya hota hai, chemical substance jo hum कॉन्क्रीट बनाते समय हम मिक्स करेंगे. ठीक है, इन चार इंग्रेडिएंट्स के अलावा ही मिक्स करेंगे, इन मेनली टू इम्प्रूव द प्रॉपर्टीज़. अगर हमें कॉन्क्रीट अलग अलग टाइप की कॉन्क्रीट चाहिए, जहाँ पर आपको स्पेसिफिक क्वालिटी, स्पेसिफिक प्रॉपर्टी चाहिए अपने अपने कॉन्क्रीट में, तो उस केस में हम एडमिक्सचर्स भी मिक्स करते हैं. ठीक है, सो let us see what is fresh concrete. you really need to understand the difference between fresh concrete and hardened concrete. okay, fresh concrete kya hai? it is a freshly mixed concrete which can be molded into any shape. look at the first picture. abhi abhi aapne concrete ka mix banaya, cement, water, sand, aggregate mix kar diya, to jo फ्रेश मिक्स कॉन्क्रीट मिलते हैं, ये जो अभी अभी फ्रेश एकदम ताज़ा कॉन्क्रीट आपने बनाया, उसको हम बोलते हैं फ्रेश कॉन्क्रीट, और हम इसको प्लास्टिक कॉन्क्रीट भी बोलते हैं. वी कॉल इट प्लास्टिक कॉन्क्रीट ऑल्सो. वाई? बिकॉज दिस इज द टाइम योर कॉन्क्रीट कैन बी मोल्डेड इंटू एनी शेप. हमने आपको पहले भी समझाया था कि प्लास्टिक मतलब क्या होना, जब आपकी कोई भी चीज़ प्लास्टिक होना, मतलब हम उसको कोई भी शेप बना सकते, मतलब कि जब आपकी कॉन्क्रीट अभी फ्रेश है, यानी कि अभी वो एकदम फ्रेश है, तो आप अभी इस स्टेज में आप अपने कॉन्क्रीट को कोई भी शेप दे सकते हैं, है ना. आपको कॉलम बनाना है तो एकदम रेक्टेंगुलर शेप, या फिर आपको स्लैब बनाना है तो एकदम फ्लैट करके, या फिर आपको गोला, राउंड बनाना है, राउंड सिलेंडर बनाना, तो कोई भी आप शेप बना सकते हो. तो इसीलिए हम बोलते हैं इसको प्लास्टिक कॉन्क्रीट, यानी कि इस टाइम पर हम कोई भी शेप बना सकते हैं. ठीक है, नाउ लेट अस सी व्हाट इज हार्डन्ड कॉन्क्रीट. Like you don't need any explanation for that because hardened concrete means जब आपकी कॉन्क्रीट हार्ड हो गया, यानी कि अब आप उसको कोई शेप नहीं दे सकते. ये सेकेंड पिक्चर देखो, ये क्या है? ये आपका हार्डन कॉन्क्रीट है, यानी कि अब आप उसमें कोई भी शेप नहीं दे सकते, कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि वो हार्ड हो गया है, उसमें स्ट्रेंथ गेन हो चुका है अच्छे से, तो अब उसमें अब उसका कोई शेप चेंज नहीं हो सकता, तो उसको हम बोलते हैं हार्डन कॉन्क्रीट. लेट अस रीड. As the time passes, the fresh mixed concrete gets hardened. Okay, time के साथ जब time pass होगा, मतलब मानो अब एक हफ्ता, दो हफ्ता जब होगा, तो और hard होते जाएंगे आपके concrete. Okay, this hardened mixture is known as hardened concrete. Now let us see necessity of supervision of concreting operation. Before we see this, let me tell you what is concreting operation. ठीक है, कॉन्क्रीटिंग ऑपरेशन क्या है?
कॉन्क्रीटिंग ऑपरेशन हम इसको बोलते हैं, इट इज़ द प्रोसेस दैट इज बीइंग डन इन ऑर्डर टू मेक योर कंप्लीट टिल द टाइम इट इज कंप्लीटली फिनिश्ड। यानी कि जिस टाइम से आप अपने कंक्रीट बनाना शुरू करोगे उस टाइम से लेकर आपने कंक्रीट पूरा बना दिया, उसको बिछा दिया, उसको हार्ड बना दिया, तो वहाँ तक वो प्रोसेस को हम बोलते हैं कंक्रीटिंग ऑपरेशन। तो उसमें ये सब ऑपरेशन है, ये सब प्रोसेस है। लेट अस सी व्हाट आर दिस प्रोसेस। फर्स्ट प्रोसेस देखो, व्हाट इज द फर्स्ट प्रोसेस, इट इज, व्हाट इज द फर्स्ट प्रोसेस, प्रोक्योरमेंट ऑफ इंग्रीडियंट्स। प्रोक्योरमेंट मतलब उसको लाना, प्रोक्योर मतलब वो चीज़ को आप कलेक्ट करना। तो पहले चीज़ आपको कॉन्क्रीट, आप मानो आप कोई भी कॉन्क्रीट घर बना रहे हो, तो पहले चीज़ आप क्या करोगे, इंग्रीडियंट्स को प्रोक्योर करोगे, यानी इंग्रीडियंट्स आप लेकर आओगे ना। तो क्या क्या इंग्रीडियंट्स लेकर आएंगे, जो जो चाहिए, सीमेंट लेकर आएंगे, एग्रीगेट्स ग्रेवल लेकर आएंगे, सैंड लेकर आएंगे, पानी अरेंजमेंट करेंगे, तो जो भी इंग्रीडियंट्स चाहिए वो कलेक्ट करेंगे, वो आपका पहला स्टेप। सेकेंड क्या है, स्टोरेज एंड हैंडलिंग। नाउ आफ्टर यू हैव प्रोक्योर्ड योर इंग्रेडिएंट्स, इट्स नेसेसिटी दैट यू नीड टू स्टोर योर इंग्रेडिएंट्स प्रॉपरली, राइट। अब आपने सीमेंट का बैग्स लेके आए, आप ऐसे तो बाहर नहीं फेंक सकते, उसको कहीं तो नहीं रख सकते ना, कहीं भी पता चला किसी ने चोरा, चोर लिए, चोर ने चोर के ले गया, या फिर बारिश हो गया, तो क्या ऐसा हुआ तो आपको ही नुकसान है ना। तो आपको अब जब कोई प्रोजेक्ट ले रहे हो तो ऑब्वियसली आपको सेकेंड चीज़ क्या है, स्टोरेज, प्रॉपर स्टोरेज करना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है, इन टर्म्स ऑफ सेफ्टी एंड इन टर्म्स ऑफ द लाइफ शेल ऑफ योर इंग्रेडिएंट्स। यानी कि आपकी लाइफ, आपकी सीमेंट का हमने पढ़ा था, जब आप बाहर अगर केयरलेसली अगर हम बाहर कहीं भी छोड़ देंगे तो क्या होगा, मॉइस्चर वगैरह आ सकते हैं उसमें और सीमेंट ख़राब हो सकता है। सो उसको प्रॉपर स्टोर करना, प्रॉपर हैंडल करना इज इम्पॉर्टेंट। थर्ड स्टेप क्या है, बैचिंग, ठीक है। बैचिंग, व्हाट इज बैचिंग, इन शॉर्ट बैचिंग मीन्स मेजरमेंट, ठीक है। अब आपने स्टोर किया, अब थर्ड चीज़ क्या करेंगे, अब जब हम कॉन्क्रीट बनाएंगे तो ऐसे मतलब अपने हिसाब से तो नहीं डालेंगे ना कि हाँ चलो सीमेंट 2 किलो डाला एग्रीगेट में, चलो आज मेरा मन किया तो आधा किलो डाल देंगे, पानी में 1 लीटर डालूंगे, ऐसा थोड़ी चलता है, नहीं चलते ना, हर चीज़ का मेजरमेंट होता है। और वो मेजरमेंट करने के लिए भी हमें मिक्स डिज़ाइन करना होता है, जो हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। अभी के लिए फ़िलहाल आपको ये समझना है कि अब हम प्रॉपर मेजरमेंट करना ज़रूरी है, ठीक है। सीमेंट कितना लिया, आपने मिक्स डिज़ाइन कैलकुलेट पूरा किया है कि, तो सीमेंट कितना लेना है एग्जैक्ट प्रोपोर्शन, एग्रीगेट्स कितना लेना है, उसका मेजरमेंट करने को बैचिंग बोलते हैं। उसके बाद आता है आपका मिक्सिंग, ठीक है। मिक्सिंग तो आपको पता है, सी बैचिंग अभी मैंने समझाया, बैचिंग ऑफ मटेरियल यानी कि मेजरमेंट करना, मिक्सिंग दिस इज़ योर मिक्सिंग, है ना। अभी तो बहुत सारा एडवांस मशीन्स आया, ये तो पुराने टाइप का टिल्टर, आजकल बहुत सारे मिक्सर्स आए हैं, ठीक है। बट ये आपको समझाना है, फोर्थ स्टेप क्या है, मिक्सिंग करना पूरा एग्रीगेट सीमेंट वाटर और क्या है सैंड को अच्छे से। अभी हम डिटेल में पढ़ना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि आपको ये जो है, ये जो कॉन्क्रीटिंग ऑपरेशन में पूरा चैप्टर है आपका, चैप्टर 5 में, ठीक है, उसमें हम डिटेल में पढ़ेंगे। अभी बस आपको समझना है कि बैचिंग के बाद क्या करेंगे, हम मिक्सिंग करेंगे। अब एक बार मिक्सिंग हो गया, उसके बाद क्या करना है, ट्रांसपोर्टेशन। दिस इज़ इन अ केस, फॉर एग्जाम्पल लेट अस से इन RMC प्लांट, ठीक है। आपका कॉन्क्रीट कहीं दूर बन रहा है, मतलब मानो यहाँ शायद औरंगाबाद में भी एक प्लेस है, हम गए थे, आई फॉरगॉट द नेम, बट जस्ट नो दैट आपका RMC प्लांट वहाँ दूर है, वहाँ आपने कॉन्क्रीट बना रहा है, आपका मिक्सिंग हो रहा है और आपको कंस्ट्रक्शन करना है MIT पे, तो आप क्या करोगे, वहाँ से जहाँ से आपका कॉन्क्रीट बन रहा है वहाँ से लेकर आपके MIT तक तो ट्रांसपोर्टेशन करना होगा ना, वो एक केस है। या फिर मानो आप साइट में ही बना रहे कॉन्क्रीट, तब भी तो आपको ट्रांसपोर्टेशन करना पड़ेगा, मतलब इधर आपके पास वो होगा, क्या बोलते हैं उसको, व्हील कार्ट होगा, जो आपने आई फॉरगॉट दैट नेम, आपने देखा होगा जो सीमेंट मिक्स करके लेकर एक इस छोटा सा वो व्हील होगा, वहाँ से वो कैरी करके लेके जहाँ पर सीमेंट प्लेस करना है वहाँ करते हैं, है ना। तो ट्रांसपोर्टेशन इज़ अ मस्ट, ठीक है, मिक्सिंग होने के बाद। उसके बाद प्लेसिंग, प्लेसिंग मतलब क्या है, सी इसको बोलते हैं प्लेस। एग्जांपल, अभी हमने अब कॉन्क्रीट ट्रांसपोर्ट कर लिया, अब हमें प्लेस करना है, मानो आपको यहाँ स्लैब बनाना है या फिर रोड बनाना है, कुछ भी बनाना है, तो आप उसमें कॉन्क्रीट बिछाओगे, कॉन्क्रीट डालोगे ना, तो कॉन्क्रीट डालने को हम बोलते हैं
प्लेसिंग, ठीक है। उसके बाद है नेक्स्ट स्टेप कंपैक्शन। एक बार आपने एकदम अच्छे से प्लेस कर लिया, उसके बाद हम क्या करेंगे, कंपैक्शन करेंगे, ठीक है। वेट, हाँ ये कंपैक्शन, बहुत सारा वेज है। एक हमारे पास एक हैंड स्क्रीड भी है, उससे भी कंपैक्ट कर सकते हैं। वाइब्रेटर होता है कंपैक्ट करने के लिए, या फॉर एग्जांपल अगर आप कंक्रीट रोड बना रहे हैं तो आपके पास ये रोलर भी होता है। दिस इज़ लाइक डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ कंपैक्शन, ठीक है। कंपैक्शन करने के बाद क्या करना है, हाँ दिस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, क्योरिंग। क्योरिंग मैंने आपको चैप्टर वन में भी समझाया था, आपको अगर याद नहीं है तो अच्छे से सुनना फिर से। क्योरिंग क्या है आपने देखा होगा, ठीक है, चलो अभी भूल जाओ क्योरिंग क्या है। आप अपने लाइफ एक्सपीरियंस में देखना, जहाँ पर मानो स्पेशली जहाँ पर कंक्रीट रोड वगैरह बनाया होगा और जहाँ पर स्लैब्स वगैरह बनाया होगा, नया नया बनाया होगा, उसको कभी हम खाली नहीं छोड़ते, उसमें हम पानी लगा के रखा होता है ना। या फिर आपने कंक्रीट रोड देखा हो तो कंक्रीट रोड के ऊपर वो गीला क्या बोलते हैं, गनी बैग्स, बोरी, आप लोग क्या बोलते हैं, वो थैली जैसा जो होता है, गनी बैग्स, जूट बैग, उसको गीला करके उसके ऊपर रखा होता है, और जैसे यहाँ पोंड पोंड जैसा बना के पानी लगा के रखा होता है। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं क्योरिंग। और ये प्रोसेस क्यों करते हैं, मेनली हम इसीलिए करते हैं क्योंकि जब आपके अभी अभी ताज़ा ताज़ा आपका फ्रेश कंक्रीट बना है, मतलब कि आपके हाइड्रेशन रिएक्शन भी अभी अभी शुरू हो गया, हाइड्रेशन रिएक्शन होना शुरू हो गया है, ठीक है। तो इन ऑर्डर टू हैव प्रॉपर हाइड्रेशन रिएक्शन, इट नीड्स टू हैव इनफ मॉइस्चर एंड अ प्रॉपर टेम्परेचर, ठीक है। उसमें प्रॉपर टेम्परेचर और प्रॉपर मॉइस्चर होना बहुत ज़रूरी होता है, और ये वही मेंटेन करने के लिए हम पानी लगा के रखते हैं। अब पानी क्या ऐड करेंगे, पानी आपके हाइड्रेशन रिएक्शन जब होते समय उसको मॉइस्चर देने में हेल्प करेगा, एट द सेम टाइम वो टेम्परेचर को भी कॉन्स्टेंट रखने में हेल्प करेगा। दिस इज़ वन प्रोसेस। दूसरा प्रोसेस भी, अगर आप प्लास्टिक शीट्स भी लगाते हैं आजकल, ठीक है, उसे कवर करके रखते हैं, उससे क्या होगा, उसका टेम्परेचर मेंटेन होगा, ठीक है। या फिर अभी मैंने बोला वेट गनी बैग्स, जो जूट बैग्स होता है, उसमें भी गीला करके उसको बिछा देता है। सो दिस आर ऑल द टाइप्स ऑफ क्योरिंग, ठीक है। एक बार पढ़ो, व्हाट इज क्योरिंग, द ऑपरेशन ऑफ मेंटेनिंग ह्यूमिडिटी एंड टेम्परेचर ऑफ फ्रेशली प्लेस्ड कॉन्क्रीट ड्यूरिंग द फॉर सम डेफिनेट पीरियड, ठीक है। तो टू मेंटेन ह्यूमिडिटी एंड टेम्परेचर, ठीक है, जो ऑपरेशन हम करेंगे उसको हम क्योरिंग बोलते हैं, मेनली फॉर डेफिनेट पीरियड। वो डिपेंड करता है कितना कितना क्योरिंग देना है, ठीक है, कभी 7 दिन या 14 डेज, इट डिपेंड्स। अब देखते हैं क्योरिंग के बाद लास्ट काम क्या करेंगे, फिनिशिंग एंड वाटर प्रूफिंग, ठीक है। उसके बाद उसका प्रॉपर फिनिशिंग देंगे हम, ठीक है, प्रॉपर शेप देंगे, जैसे यहाँ पर उन्होंने किया है, प्रॉपर फिनिशिंग दिया है, फिनिशिंग दिया है। उसके बाद एक बार हार्ड होने के बाद अगर आपको स्ट्रक्चर वाटरप्रूफ बनाना है तो वाटरप्रूफिंग मटेरियल्स लगाएंगे, ठीक है। सो दीस आर ऑल योर ऑपरेशन, कॉन्क्रीटिंग ऑपरेशन। नाउ लेट अस सी नेसेसिटी ऑफ सुपरविजन ऑफ कॉन्क्रीट ऑपरेशन। तो जब कंक्रीट ऑपरेशंस कर रहे हैं, अभी मैंने समझाया बहुत पार्ट्स है ना यहाँ पर, मिक्सिंग, बैचिंग, प्लेसिंग, ट्रांसपोर्टेशन, ये सब करते समय उसमें सुपरविजन, यानी कि कोई उसको, कोई साइट इंजीनियर या फिर कोई भी सुपरवाइजर एक होनी चाहिए जो वो पूरे कंक्रीटिंग ऑपरेशन को देखनी चाहिए। उसका नेसेसरी क्यों है, हम क्यों एक सुपरवाइजर रखते हैं, या फिर सुपरविजन करना क्यों ज़रूरी है, लेट अस सी क्यों ज़रूरी है, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट, टू चेक whether the same materials are being used as used in laboratory for testing purpose, so that उसमें कोई चीटिंग का काम ना हो, ठीक है। जो मानो आपने एकदम टेस्ट तो अच्छा क्वालिटी सीमेंट, अच्छा क्वालिटी एग्रीगेट किया, और पता चला साइट पहुँचते आपका मटेरियल चेंज होके कोई ख़राब सा लो क्वालिटी मटेरियल यूज़ किया, तो ऐसा भी तो कर सकते हैं ना, यू नेवर नो, पीपल कैन डू एनी थिंग। सो ऐसा ना हो इसीलिए चेक करने के लिए कि सेम मटेरियल जो हमने टेस्ट किया था वही यूज़ हो रहे हैं कि नहीं, वो चेक करने के लिए भी हमें सुपरवाइजर रखना ज़रूरी होता है। सेकेंड पॉइंट, टू मेंटेन प्रॉपर सीक्वेंस ऑफ मटेरियल व्हाइल फीडिंग इनटू द मिक्सर, ठीक है। तो जब मिक्सर में मिक्सिंग करते समय एक होनी चाहिए ना, जिसको नॉलेज होनी चाहिए, तो प्रॉपर सीक्वेंस में मिक्सिंग हो रहा है कि नहीं, मटेरियल्स जो है प्रॉपर सीक्वेंस में डाल रहे हैं कि नहीं, प्रॉपर प्रोपोर्शन में डाल रहे हैं कि नहीं, वो चेक करने के लिए भी चाहिए। थर्ड पॉइंट,
and to avoid segregation and bleeding while unloading the concrete from mixer while transporting. ठीक है, तो सेग्रीगेशन और ब्लीडिंग मतलब क्या है, अभी मैं शॉर्ट में बताऊंगी आपको. कभी कभी आपने एग्रीगेट पूरा मिक्स, सॉरी, आपने कॉन्क्रीट मिक्सचर पूरा मिक्स किया, लेकिन ड्यू टू सम फैक्टर, ड्यू टू सम रीज़न, आपके एग्रीगेट्स और आपके सीमेंट वगैरह सेपरेट हो जाएंगे. अब अगर प्रॉपर कॉन्क्रीट है तो सब कुछ मिक्स होकर रहनी चाहिए ना, सीमेंट, एग्रीगेट, सैंड. उसमें क्या होगा, कभी कभी पानी पूरा ऊपर आ जाएगा, या फिर एग्रीगेट सेपरेट हो जाएगा, पानी सेपरेट हो जाएगा, तो प्रॉपर मिक्सिंग नहीं हुआ, तो उसको हम बोलते हैं सेग्रीगेशन या फिर ब्लीडिंग होना. तो वैसा ना होने के लिए, ऐसा मिस्टेक ना होने के लिए भी प्रॉपर सुपरविजन करना ज़रूरी है. फोर्थ पॉइंट, टू कैरी आउट रेगुलर टेस्ट सच एज स्लम टेस्ट एंड कंप्रेशन फैक्टर टेस्ट टू चेक द वर्केबिलिटी ऑफ कॉन्क्रीट. अभी ये टेस्ट हम पढ़ेंगे, ठीक है. टू कैरी आउट यानी कि अब हम जब हमें कोई भी कॉन्क्रीट, फ्रेश कॉन्क्रीट होता है तो उसमें टेस्ट वगैरह भी परफॉर्म करना होता है टू चेक कि आपके कॉन्क्रीट कितना वर्केबल है, कितना अच्छा क्वालिटी का है. तो उसके लिए स्लम्प टेस्ट, कंप्रेशन फैक्टर टेस्ट वगैरह करते हैं. तो वो टेस्ट वगैरह भी प्रॉपरली हो रहे हैं कि नहीं, उसको रेगुलेट करने के लिए भी सुपरविजन ज़रूरी होता है. फिफ्थ पॉइंट, इन ऑर्डर टू अवॉइड री हैंडलिंग ऑफ कॉन्क्रीट दैट इज शुड बी प्लेस्ड एट इट्स फाइनल पोजिशन. मतलब कि एक बार आपने कॉन्क्रीट को प्लेस कर लिया, ठीक है, उसके बाद उसको हिलाना नहीं होता है, ठीक है, उससे आपका स्ट्रेंथ वगैरह क्वालिटी बिगड़ जाता है. तो कॉन्क्रीट को बार बार कोई ऐसा रीहैंडल ना हो, ठीक है, एक बार प्लेस किया तो प्रॉपर प्लेस किया, कोई सेकेंड टाइम नहीं होता उसमें. तो ऐसा मिस्टेक्स ना होने के लिए प्रॉपर सुपरविजन ज़रूरी. लास्ट वन, इन ऑर्डर टू मेंटेन वाटर सीमेंट रेशियो फॉर करेक्ट स्ट्रेंथ, दिस इज एन इम्पोर्टेंट पार्ट. ठीक है, हम जब भी सीमेंट कॉन्क्रीट बनाते हैं तो एक प्रॉपर वाटर सीमेंट रेशियो हम यूज़ करते हैं, तो वो जो है थ्रू आउट द कॉन्क्रीट प्रोसेस में मेंटेन होनी चाहिए, उसमें कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए. ठीक है, अब हम देखते हैं, जैसे हमने पढ़ा था डिफरेंट ग्रेड ऑफ सीमेंट होता है, वैसे ही देर आर डिफरेंट ग्रेड्स ऑफ कॉन्क्रीट भी होते हैं. ठीक है, अब देखते हैं ये डिफरेंट ग्रेड्स ऑफ कॉन्क्रीट क्या क्या है. ठीक है, दिस इज एज पर IS 456-2000. ठीक है, डिफरेंट ग्रेड्स ऑफ कॉन्क्रीट कैन बी क्लासिफाइड इनटू थ्री टाइप. एक है ऑर्डिनरी कॉन्क्रीट, स्टैंडर्ड कॉन्क्रीट है और हाई स्ट्रेंथ कॉन्क्रीट है. ठीक है, ऑर्डिनरी कॉन्क्रीट हम किसको बोलते हैं, जो जिसका ग्रेड डिजिग्नेशन होता है. अब याद करना, ठीक है, अब जब भी हम कॉन्क्रीट रेफर करेंगे तो हम इसी नाम से रेफर करेंगे, M10, M15 या M20. ठीक है, अब ये M10 क्या है, M10 जानने से पहले लेट अस नो व्हाट इज M. ओके, यहाँ पर द लेटर M रिफर्स टू मिक्स एंड नंबर स्पेसिफाई रेफर्स टू द 28 डे स्ट्रेंथ ऑफ मिक्स इन न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर. समझ में आया, M मतलब मिक्स, M stands for mix and number, जैसे 10, 10 मतलब it refers to क्या, 28 day cube strength of mix. यानी कि अगर M10 concrete किसी ने बोला तो उसका मतलब है, ठीक है, कि 28 days के बाद, after 28 days your concrete should have strength no less than 10 newton per millimeter square. So basically this number represents your compressive strength for 28 days. ठीक है, अभी पढ़ो मतलब क्या है, ये पढ़ो, स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ ऑफ 150 मीटर क्यूब इन 28 डेज न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर. यानी कि आपने M10 कॉन्क्रीट बनाया तो हम एक क्यूब भी बना दे टेस्टिंग के लिए. ठीक है, वो क्यूब का साइज होता है 150 mm. ठीक है, 150 mm क्यूब बनाएंगे, एक क्यूब होगा, अभी मैं ड्रॉ करूँगी. तो ये हर टेस्ट, जब भी आप टेस्ट करते हो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, तो हर टेस्ट में होता है हम एक क्यूब बनाएंगे. ठीक है, और ये क्यूब कितना साइज का बनाते हैं यूजुअली टेस्ट करते समय, याद रखो 150 mm. ठीक है,
तो अब ये जितना भी आपने कंक्रीट बनाया M10, अब उसका स्ट्रेंथ जो हम चेक करेंगे उसके लिए क्यूब बनाएंगे और वो पूरा इस टेस्ट पूरे इस क्यूब में ही करेंगे। तो ये क्यूब में जब हम टेस्ट करेंगे तो 28 डेज के बाद जब हम इसका स्ट्रेंथ मेजर करेंगे CTM मशीन में, तो उसका स्ट्रेंथ 10 न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर से कम नहीं आनी चाहिए, ठीक है? तो M10 मतलब हो गए। सिमिलरली M15 मतलब क्या है? आफ्टर 28 डेज वो कॉन्क्रीट का स्ट्रेंथ 15 न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर से कम नहीं होनी चाहिए। M20 मतलब सेम थिंग, इट्स 28 डेज, सो इट शुड बी 20 न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर। तो सिमिलरली अब M10, M15, M20 कॉन्क्रीट को हम ऑर्डिनरी कॉन्क्रीट बोलते हैं। अब स्टैंडर्ड कॉन्क्रीट किसको बोलते हैं? अब देखो इसका स्ट्रेंथ थोड़ा ज़्यादा है, M25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, इसको हम बोलते हैं स्टैंडर्ड कंक्रीट, ठीक है? यानी कि इसमें स्ट्रेंथ ज़्यादा है। अब देखो अब 50, 55, यानी कि उसका 28 डेज स्ट्रेंथ, 28 डेज के बाद उसका स्ट्रेंथ कितना अचीव होनी चाहिए? 50 न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर, इसके लिए 55। सिमिलरली थर्ड ग्रुप क्या है? हाई स्ट्रेंथ कंक्रीट, इसमें स्ट्रेंथ बहुत ही ज़्यादा है। अब नंबर देखो M60, 65, 70, 75, 80, तो ये आपके हाई स्ट्रेंथ कंक्रीट है। यानी कि अब देखो M60 देखोगे तो इसका 28 डेज के बाद इसका स्ट्रेंथ नो लेस देन 60 MPa, यानी 60 न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर होनी चाहिए, ठीक है? ऑल्सो वन थिंग आई वॉन्ट यू टू रिमेम्बर, प्लीज रिमेम्बर दिस दिस रिलेशन। अभी हम मेजर करते हैं आपका कंप्रेसिव स्ट्रेंथ इन न्यूटन मिलीमीटर स्क्वायर, राइट? नाउ एक और यूनिट भी है हम मेजर करते कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, उसको बोलते MPa। क्या है? MPa। एंड यू हैव टू रिमेम्बर दैट 1 न्यूटन मिलीमीटर स्क्वायर इज इक्वल टू 1 MPa। सो प्लीज रिमेम्बर दिस, 1 न्यूटन मिलीमीटर स्क्वायर इक्वल्स टू 1 MPa। तो फॉर एग्जाम्पल हम इस 10 को क्या बोल सकते हैं? 10 न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर भी बोल सकते हैं और 10 MPa भी बोल सकते हैं। MPa मतलब मेगा पास्कल, ठीक है? सिमिलरली इट्स इधर 15 न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर और 15 MPa, 25 न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर और 25 MPa। सो दिस आर द टू यूनिट्स ऑफ कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, ओके? इधर न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर और MPa, एंड बोथ इज इक्वल, ओके? सो प्लीज रिमेंबर दिस, ऑर्डिनरी कॉन्क्रीट इसको बोलते हैं, स्टैंडर्ड कॉन्क्रीट इसको बोलते हैं, हाई स्ट्रेंथ कॉन्क्रीट। Now let us see what is water cement ratio. It is very easy. जैसे आपको बोलते हैं किसका रेशियो है? वाटर अपॉन सीमेंट, इसको हम बोलते हैं वाटर सीमेंट रेशियो। सो वॉट इज इट? इट इज द रेशियो ऑफ वेट ऑफ वाटर टू द वेट ऑफ सीमेंट यूज इन कॉन्क्रीट मिक्स, ठीक है? अब कॉन्क्रीट मिक्स बनाने के लिए कितना वेट ऑफ वाटर और कितना वेट ऑफ सीमेंट लेंगे उसका रेशियो आप फाइंड आउट करोगे, तो उसको हम बोलते हैं वाटर सीमेंट रेशियो। लेट अस सी द सेकंड पॉइंट, इट इज एन इम्पोर्टेंट पैरामीटर इन डिसाइडिंग द स्ट्रेंथ एंड वर्किबिलिटी ऑफ कॉन्क्रीट, ठीक है? सो दिस वाटर सीमेंट रेशियो इज वेरी इंपॉर्टेंट इन डिटरमाइनिंग द स्ट्रेंथ ऑफ कॉन्क्रीट और वर्किबिलिटी ऑफ कॉन्क्रीट। वर्किबिलिटी मतलब कितनी आसानी से आपकी आपके कंक्रीट के साथ आप काम कर सकते हैं, कितनी आसानी से आपके कंक्रीट का कंसिस्टेंसी एकदम फ्लो हो रहा है, कितनी आसानी से आप उसको प्लेस कर सकते हैं, कितनी आसानी से आप उसको ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, कितना आसानी से आप उसमें कंपैक्शन कर सकते हैं, ये पूरे फैक्टर को हम बोलते हैं वर्किबिलिटी। तो वो और स्ट्रेंथ डिसाइड करने के लिए आपके वाटर सीमेंट रेशियो एकदम इम्पोर्टेंट फैक्टर है, ठीक है? थर्ड पॉइंट देखते हैं, इट इज़ यूजली एक्सप्रेस्ड इन लीटर ऑफ वाटर पर बैग ऑफ सीमेंट। तो ये कैसे कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? हम रिप्रेजेंट करते वाटर को हम रिप्रेजेंट करते लीटर पे और सीमेंट को हम मेजर करते बैग पे। यानी कि अब हम बोलेंगे एक बैग ऑफ सीमेंट में कितना लीटर पानी लगता है, उस हिसाब से हम मेजर करेंगे, ठीक है? एक बैग ऑफ सीमेंट में कितना किलो होता है? इफ़ यू डोंट नो प्लीज़ फाइंड आउट, ओके? 1 बैग ऑफ सीमेंट कितना वेट होता है, ठीक है? तो इसका यूनिट हम यूजली हम जब वाटर सीमेंट निकालते, मतलब हमें तो पता है वाटर सीमेंट रेशियो, हम रेशियो भी निकालेंगे 0.3, 0.4, लेकिन आप लेबर को ऐसा थोड़ी बोल सकते हैं कि तुम वाटर सीमेंट रेशियो 0.5, वो बोलेगा क्या है इसका मतलब? तो आपको कैसे समझाना है लेबर्स को? आप बोलेंगे कि एक बैग ऑफ सीमेंट के लिए
लेट अस से 20 लीटर पानी लगा, ठीक है। तो ऐसे बोलेगा तो हमने एक तो रेशियो भी पता चला और दूसरा रेशियो भी सही लगा रहे, और आप लेबर को आसानी से बोल भी सकते हैं इन टर्म्स ऑफ बैग, ठीक है। अब वाटर क्यों यूज़ करते हैं ये हमने शायद पढ़ा भी था, 3 reasons है हाँ वाटर यूज़ करने के लिए कॉन्क्रीट में। एक ही मिक्सिंग करने के लिए, ऑब्वियसली जब मिक्सिंग करते हैं तो वाटर बहुत ज़रूरी है, अगर वाटर नहीं लगाएगा तो हाइड्रेशन रिएक्शन कैसे होगा। बाद में क्योरिंग करने के लिए, जब पूरे सीमेंट बन गए रेडी बन गए तो बाद में हम क्योरिंग करते, अभी हमने पढ़ा था। थर्ड फॉर वॉशिंग, अगर एग्रीगेट्स या कोई भी चीज़ आपको साफ़ करना है क्लीन करना है तो उसके लिए भी हम वाटर यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आज तो फिर आज का हम यही रखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम बहुत इम्पोर्टेंट चैप्टर पढ़ेंगे, सॉरी टॉपिक पढ़ेंगे, डफ एब्राहम्स वाटर सीमेंट रेशियो, प्लीज़ डोंट मिस दैट, ठीक है। आई कुड टीच दैट टुडे ऑल्सो, बट देन आई डेंट वॉन्ट, मैं चाहती हूँ कि आप लोग ज़्यादा सैचुरेट ना हो, आज कितना पढ़ाया है उसको अच्छे से पढ़ो समझो, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में हम बाकी पढ़ लेंगे, थैंक यू।